दोस्तों बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों एक सब्सक्राइबर है सचिन घोरपड़े नाम का जो सब्सक्राइबर इन्होंने कमेंट में पूछा है, उनकी बाइक है टीवीएस स्टार, वांदा नहीं कोई भी बाइक है। ये उन्होंने कमेंट में पूछा है, जब एक क्लच दबाकर गियर डालते हैं उस समय आवाज़ आता है फटाक करके, ऐसे आवाज़ आता है। उन्होंने दो कमेंट पूछा है, ऐसे भी एक बात पूछा है और दूसरा एक कमेंट उन्होंने पूछा है इनके बाइक का साइलेंसर से भी फटाक फटाक आवाज़ आता है। तो कंफ्यूज होने वाला बात है। एक्चुअली क्या इन्होंने दो कमेंट किया है, दोनों कमेंट में कंफ्यूज वाला बात है क्योंकि दोनों का बात अलग अलग होता है। तो सबसे पहले इनका पहले कमेंट के बात करते हम लोग। तो दोस्तों इन्होंने जो बात कही है, जब एक क्लच दबाते हैं और गियर डालते हैं उस समय आवाज़ आती है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो दोस्तों क्लच तो दबाना पड़ेगा गियर अप या डाउन करते समय, लेकिन कहने का बात है आपका क्लच डालते समय आपका आवाज़ आता है। तो इसमें एक्चुअली क्या होता है, हम लोग पहला सोचते हैं, दूसरा कमेंट की बात नहीं करें, पहला सोचते हैं इनकी बाइक में क्लच दबा के जब गियर डालते हैं उस समय आवाज़ आता है, इसके बारे में बाद में आवाज़ नहीं आता, ऐसा हम लोग सोचते हैं क्योंकि उन्होंने कमेंट में डिटेल में नहीं बात कहा। ये पहला कमेंट है। तो कहने की बात है क्लच तो दबाना पड़ेगा गियर डालते समय, यानी अप डाउन कैसे भी करो लेकिन क्लच को दबाना पड़ेगा। अभी आवाज़ आता है इसमें कभी कभी, मुझे पता नहीं आपका परफॉर्मेंस कैसा है, आप तुरंत भी छोड़ते रहेंगे क्लच, बाई चांस बाइक बंद नहीं होती रहेगी, यानी कहने का मतलब आपका जो क्लच केबल वो ठीक से एडजस्ट नहीं किया होगा, ये भी एक कारण होता है। एक्चुअली क्या होता है इंजन के अंदर जब हम लोग क्लच ओढ़ते हैं, जैसे मैं बताना चाहता हूँ, ये क्लच है या फिर क्लच है, जब क्लच ओढ़ते हम लोग तो उस समय एक्चुअली क्या होता है, उस समय ये जो सिचुएशन है क्लच आपको दिखाना चाहता हूँ। तो इंजन के अंदर क्लच ओढ़ते उस समय इंजन के अंदर अलग अलग प्राइमरी गियर होता है, सेकेंडरी गियर होते हैं अलग अलग प्रकार के। तो इनमें जो फिक्सिंग करने वाला चीज़ अगर घिसा होगा फिर भी आवाज़ आता रहेगा, ठीक मात्रा में उनका फिटिंग नहीं किया रहेगा फिर भी आवाज़ अंडरलाइन एक लाइन में आवाज़ कभी होता है, कुछ न कुछ घिसिंग हो रहा है, यानी कुछ न कुछ घर्षण हो रहा है, फ्रिक्शन हो रहा है, तभी आवाज़ आ रहा है। तो पहला बात मैंने बता दिया, आपका अगर जो क्लच छोड़ने का तरीका है वो ठीक से हो सकता है या नहीं हो सकता है, इसको आपको देखना पड़ेगा। और दूसरी बात, आपका जो क्लच का जो केबल है वो अगर ज़्यादा फिट हुआ रहेगा, यानी कहने का मतलब उसके अंदर कुछ धूल वगैरह मिट्टी डस्ट वगैरह जाके केबल अगर जाम हुआ रहेगा तो फिर भी ये बात आ सकता है। यानी कहने का मतलब है आपका जो इंजन के अंदर का जो पार्ट्स होता है, जब आप क्लच दबाते और छोड़ते हैं उस समय ठीक से काम नहीं करता होगा, उसको ठीक से करना पड़ेगा। जो क्लच प्लेट है वहाँ पे ठीक से काम नहीं हुआ, जो फिक्सिंग किया है वो ठीक से नहीं हुआ रहेगा, लूज हुआ रहेगा, इसकी वजह से आवाज़ आ रहा है, ये बात होता है। सब्सक्राइबर है थोड़ा आवाज़ दे रहा था, दोस्तों चले गए स्पीड में चले गए। तो दोस्तों कहने की बात है, ये पहला पॉइंट है, आपका परफॉर्मेंस अगर ठीक है या नहीं है उससे भी आवाज़ आ सकता है, यानी क्लच कैसे छोड़ते हैं इसके अनुसार। उसके बाद और एक बात है, इंजन के अंदर का जो क्लच केबल का बात गया है, क्लच केबल उसमें गड़बड़ हो सकता है, वो ठीक से एडजस्ट नहीं किया है, यानी फ्री प्ले होना चाहिए। जैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो क्लच है ये फ्री प्ले होना चाहिए, ये फ्री प्ले होना चाहिए। अगर ठीक मात्रा में अगर फ्री प्ले नहीं रहेगा फिर भी प्रॉब्लम आ सकता है, आवाज़ आ जाएगा। अब दोस्तों दूसरा बात, इन्होंने दूसरे बात में कमेंट किया है, दूसरे बात में इन्होंने कमेंट करके बात बता दिया कि इनका साइलेंसर से आवाज़ आता है, फट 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 आवाज़ आता है। ये जो पहला कमेंट किया उसका अलग बात हो गया, अरे साइलेंसर से आवाज़ आता है उसका अलग बात हो गया। साइलेंसर से कभी आवाज़ आ जाएगा ज़्यादा करके, बीच बीच में आपका एयर फिल्टर, इसको आपको चेकिंग करना पड़ेगा। जो एयर फिल्टर होता है वो अगर कचरा डस्ट से अगर ख़राब हुआ रहेगा, वो सफ़ा नहीं रहेगा, या एयर फिल्टर अगर निकल गया रहेगा, टूटा रहेगा, कुछ तो हुआ रहेगा, तो फिर भी क्या होएगा, साइलेंसर से आवाज़ आता है फट फट फट, ये हिसाब से आवाज़ आता है। या कभी कभी अलग अलग प्रकार है आवाज़ आने का। अगर इंजन ऑयल अगर सही मात्रा में नहीं रहेगा, कम लेवल होएगा, आपको टॉपअप करना पड़ेगा। अगर इंजन ऑयल अगर कम है उसका टॉपअप नहीं किया, यानी जो लेवल होता है उसके अनुसार अगर इंजन ऑयल नहीं होगा तो फिर भी प्रॉब्लम आ सकता है, फट फट आवाज़ आने का।
यानी कहने का मतलब 2 लाइन में मैंने बात बता दिया। पहले कमेंट में बात बताया, अभी का कमेंट में बात बताया। पहले कमेंट में इन्होंने किया है क्लच दबा के घेर डालते समय आवाज़ आता है, तो इसका कारण क्लच केबल है, उसको आपको ठीक से देखना पड़ेगा, या आप कैसे क्लच को छोड़ते, कैसे ऑपरेट करते, इसके ऊपर डिपेंड है। क्लच केबल अगर अंदर गया, उसमें भी अभी क्लच प्लेट है, उसमें बराबर फिटिंग हुआ है क्या नहीं, इसको देखना पड़ेगा। अब आपकी बाइक अगर जूनी होगी तो ये प्रॉब्लम आ सकता है। दूसरा बात मैंने बता दिया इनके कमेंट में। दूसरा कमेंट में जो साइलेंसर से आवाज़ आ रहा है, तो साइलेंसर से आवाज़ आता है, उसका अलग अलग कारण है। जैसे मैंने बताया, इंजन ऑयल भी सही मात्रा में लेवल होना चाहिए। आपकी बाइक जो सीसी का उसके अनुसार होना चाहिए। अगर कम होता रहेगा इंजन ऑयल तो ये प्रॉब्लम आ सकता है, फर आवाज़ आ सकता है। दूसरा बात होता है गियर डालते समय सही मात्रा में जो फिटिंग में बैठा है क्या नहीं, इसके वजह से भी आवाज़ आ जाएगा छोड़ते समय, क्योंकि खाँचा में बैठना जाए, जो भी मशीनरी खाँचा में बैठना है। अगर खाँचा में नहीं रहेगा, जूनी हुई रहेगी बाइक, तो आवाज़ तो आना तय है। उसके बाद और साइलेंसर से कभी आवाज़ आ सकता है। अगर लीकेज होता है इंजन ऑयल, फिर भी आवाज़ आएगा। कम लेवल होएगा इंजन ऑयल के टैंक में, फिर भी आवाज़ आएगा। यानी अलग अलग कारण है। उसके बाद अलग से बोले तो इंजन ऑयल में अगर कहीं पे जो हम लोग कैटालिक कन्वर्टर का हिसाब से बात होता है, वो अगर ख़राब हुआ रहेगा, फिर भी आवाज़ आ सकता है। दोस्तों, मैंने कहने की बात की अलग अलग प्रकार से इंजन में कैसे आवाज़ आता, फर साइलेंसर से आवाज़ आया, या आपका क्लच दबाने के बाद गियर में डालने के बाद आवाज़ आया, या अलग अलग आपको देखना पड़ेगा। अगर सामने होती तो हम लोग देखते थे, लेकिन आपको यही बातों पर सोचना पड़ेगा और अपना जो लोकल में जो भी मैकेनिक होगा उसको दिखाना पड़ेगा। दोस्तों, इस प्रकार की छोटी बात लेकिन बड़े काम की बात मैं आप लोगों के लिए हमेशा वीडियो के माध्यम से हमेशा लेके आते रहता हूँ। आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों मित्रों के साथ। आपने मेरा वीडियो देखा, जय हिंद, वंदे मातरम।